श्री राम दोस्तों। आज हम आपके लिए वोल्टास कंपनी की बड़ी वॉशिंग मशीन लेकर आए हैं जो हमारे पास 3 साइज में अवेलेबल है। 10 किलो, 12 किलो, 14 किलो। यह वॉशिंग मशीन 10 साल वारंटी के साथ है, जिसकी हर मशीन के साथ हम 1000 रुपये एमआरपी की वोल्टास की प्रेस फ्री दे रहे हैं। यह कोलर स्क्रबर टेक्नोलॉजी के साथ है, जिसमें आप जो कोलर्स पर मैल जम जाती है उसको भी आप इजीली साफ कर सकते हो इस मशीन के अंदर। यह मशीन 5 स्टार रेटिंग के साथ है, जो आप इन्वर्टर पर भी चला सकते हो, जो बहुत थोड़ी बिजली के खर्चे पर आराम से आप इन्वर्टर पर यूज कर सकते हो। इसके बटन वाटर प्रूफ एंड शॉक प्रूफ है, यानी कि आप इसमें जान के भी पानी डाल दोगे तो भी करंट नहीं आएगा। धन्यवाद।